हाय दोस्तों, और कैसे हैं आप लोग। हम जानते हैं आप लोग भी अच्छे होंगे। आप लोगों का दिन भी शुभ हो, हमारा भी दिन शुभ हो। चलिए आज हम नए टॉपिक पे वीडियो लेकर आए हैं। टॉपिक नंबर ये है कि हम टैंक कनेक्टर को चेंज करने वाले हैं। टैंक कनेक्टर ओल्ड वाला है, वो टूट गया है टैंकी का, इसलिए हम नया टैंकर इंस्टॉल करने वाले हैं। इलेक्ट्रिकल नौशाद भाई को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि नया से नया वीडियो आपके पास पहुँचता रहे। जी हाँ दोस्तों, आइए अब हम आपको टैंकी दिखाते हैं। देखिए टैंकी में ये टूट गया है, ये अलग हो गया है। अभी इधर हम टैंक कनेक्टर डाल रहे हैं, नहीं जा रहा है। इस टैंक कनेक्टर को डाल नहीं जा रहे तो क्या करेंगे, इसको हम होल को चौड़ा करेंगे। 40 mm पाइप GI को लेंगे और 40 mm पाइप GI को लेने के बाद हम उसको हीटिंग करेंगे, गर्म करेंगे। यानी कि किसी भी चीज़ से आप गर्म कर सकते हैं, गैस हो या पेपर हो या लाइटर हो, कुछ भी गर्म कर सकते हैं आप। तो हमारे पास गैस की सुविधा भी नहीं है, तो हम लोग के पास लाइटर अवेलेबल रहता है। तो न्यूज़पेपर लिया शॉप से, इसको हम हीटिंग कर रहे हैं। न्यूज़पेपर जलाएं और इसे हीटिंग कर लेंगे, जल्दी हीटिंग हो जाएगा। एक पेपर से नहीं होगा, 5-6 पेपर जलाएंगे तो हीट हो जाएगा अच्छा से। वो हीटिंग हो जाएगा, उसमें डालने के बाद थोड़ा पुश कर देंगे तो वो रेडी हो जाएगा। चलिए अभी ये हीटिंग हो गया है। अभी हम इसको प्लायर के माध्यम से या हाथ के माध्यम से जितना हो सके उसे हम हीटिंग को टाइट कर देंगे। अभी उसमें हम डालेंगे, हो गया। साइड से घुमा देंगे ऐसे ऐसे कि, क्योंकि हमारा तो स्पेस है ही है 40 mm का। 40 mm से थोड़ा सा 2 mm को ज़्यादा चाहिए कनेक्टर जाने के लिए। कनेक्टर जो थ्रेड है ना, वो नहीं जा पा रहा है, इसलिए वो हो गया। अभी इधर का अंदर साइज के देख लीजिए, अब बाहर से देखिए। अभी एक बार और हीटिंग करके डाल रहे हैं हम। ये अभी रेडी हो गया दूसरा बार वाला, दूसरा बार रेडी हुआ। अभी इसमें कनेक्टर डाल के देखेंगे रेडी है कि नहीं। कनेक्टर अभी जा रहा है, थोड़ा थोड़ा देखिए जा रहा है। अभी थोड़ा थोड़ा जा रहा है ना, तो उसको हम थ्रेड के जैसे माध्यम से टाइट कर देंगे। अभी इसको थ्रेड के माध्यम से हम टाइट कर दे रहे हैं, तो टाइट हो गया। उसके बाद ये आधा चला गया, ये पूरा फुल टाइट किया हम। अब इसमें हम यूनियन डालेंगे। टैंक कनेक्टर यूनियन साथ में है, जिसको कि टैंक कनेक्टर अलग मिलता है, साथ में मिलता है, आपके डालने के ऊपर होता है। हम टैंक कनेक्टर यूनियन साथ में लिए हैं ताकि हम टैंकी को साइड में कर सकते हैं खोल करके धोते समय। पहले वाला में नहीं था, इसलिए टूट गया वो, इसलिए यूनियन साथ में लिए हैं कि ताकि यूनियन से खोल के हम साइड में कर सकते हैं टैंकी क्लीन करने के लिए। अब ये यूनियन को हम उसमें डाल देंगे। यूनियन में देखिए उसमें जाली भी है, रेड वाला दिख रहा है ना, वो जाली है ताकि वेस्टेज में वो टैप में वो कचरा वचरा वेस्ट नहीं जाएगा इसमें से, वो इसी में रह जाएगा। क्लीन करने टाइम में इसमें बाद में हम लोग क्लीन कर लेगा। तो ये हो गया। इसमें हम अच्छा से गम लगा देंगे, उसमें डाल देंगे। ऐसे ऐसे टॉपिक पे वीडियो हमारा आता ही रहता है आप लोग के पास, और भी आगे आता ही रहेगा। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए भाई लोग, लाइक नहीं करते हमारे वीडियो को। देखिए अभी ये अच्छा से गम डाल दिए दोनों तरफ, बस ये हो गया, फिट हो गया। कोई शौक हो, कोई भी शक हो, कोई डाउट हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में बताइए क्या डाउट है। ओके, इट्स ओके, थैंक यू वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। अच्छा, गुड बाय, थैंक यू। लाइक करना ना भूले दोस्तों। अभी मेरा वीडियो जैसा